देखिए यह मिक्सर बहुत आवाज कर रहा है। इसके बॉडी से मोटर को खोल लेंगे क्योंकि यह आवाज मोटर से ही आती है। तो आवाज को ठीक करने के लिए मोटर को देखेंगे। तो चलिए आपको बताते हैं कि यह आवाज आती कहां से है। तो देखिए मोटर का यह रोटर लूज है या कहिए अंदर बाहर प्ले है, तो आवाज यहीं से आ रही है। तो फिर इसे ठीक कैसे करेंगे, तो देखिए आप लोगों को हम बताते हैं कि मोटर के बैक साइड में इस नट को खोलकर इसके इस बोल्ट को कसेंगे। बोल्ट को कस लेने के बाद फिर इस नट को टाइट कर देंगे। नट को टाइट कर लेने के बाद तो आप देखिए रोटर का प्ले खत्म हो गया। थैंक यू।